मेरे गौस पाक जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हु तकरीर कर रहे थे तो बारिश आ गई। 70,000 का मजमा और बगैर स्पीकर के तकरीर, और जैसी समझ पहले बैठे आदमी को आ रही है वैसी आखिरी को भी आ रही है। बारिश आ गई, बारिश। तो गौसे पाक तकरीर करते जा रहे हैं, हल्के भी इधर उधर नहीं हुए, बस 2 जुमले कहे, तकरीर रोक। कहने लगे अल्लाह तो दिलों के हाल तो जानता ही है, अगर ये बंदे मैंने अपने लिए इकट्ठे किए हैं तो भगा दे सारे, और अगर तेरे लिए इकट्ठे किए हैं तो फिर भी तेरी मर्जी है। लोग कहते हैं ये 2 जुमले थे कि कमाल था। फिर बगदाद सारे में बारिश होती थी, पर वहां नहीं होती थी जहां गौसे आजम की महफिल होती थी। फिर ना बादल भी जरा हट के बरसता था कि यहां से हट के बरसो, यहां शेख अब्दुल कादिर जिलानी लोगों